अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रहमान ऑटोज़। उम्मीद है सब भाई खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी ज़ुबान में रखे और आप खैर खैरियत से रहो। ये हमारे पास गाड़ी है, ये करोला इंजन है 2ZR। ये देखिए 2ZR। इस गाड़ी में मसला ये था कि इस गाड़ी में पुर्जवाल और फ्यूल रिच का कोड आ रहा था। ये है हमारा पुर्जवाल, हमने इसको ओपन किया। इसकी लोकेशन है, ये इंटेक खोलना पड़ता है। इंटेक खोलने के बाद ये नीचे लगा होता है इधर। हमने इसको ओपन किया। ओपन करने के बाद हमने जब इंटेक खोला तो हमें इसका फ़ॉल्ट मिला। मैं आपको इसका सबसे पहले फ़ॉल्ट चेक करवाता हूँ कि हमें फ़ॉल्ट इसका क्या मिला है और ये ऐसा क्यों हुआ है। तो ये देखें, ये ऑयल आपको नज़र आ रहा होगा, ये सारा ऑयल इधर से निकला है, इधर से। ये देखें, ये सारा ऑयल इधर से निकला। इसके अंदर भी बहुत ज़्यादा ऑयल है। और उसके बाद ये देखें, इसके अंदर भी बहुत ज़्यादा ऑयल है। ऑयल होने की वजह से ऑयल क्यों आया, ये हमारा जो पुर्जवाल है ये हमारा स्टक हो गया। स्टक क्यों हुआ है? ऑयल टाइम पे ना चेंज करने की वजह से ये हमारा पुर्जवाल स्टक हो गया। अब हम इसको करेंगे क्लीन करने के बाद इसको लगाएंगे तो इंशाल्लाह हमारा ऑयल रिच का जो कोड आ रहा था वो हमारा क्लियर हो जाएगा। तो जब भी आप गाड़ी को सर्विस करवाते हैं तो कोशिश करके ये इंटेक ओपन करवा के भी क्लीन करवाया करें। और लाजम इसका पुर्जवाल की मुख्तलिफ़ गाड़ियों में मुख्तलिफ़ लोकेशन होती है। ज़्यादातर 50-70% इनका पुर्जवाल वाल कवर में, टैबर्ड कवर में लगा होता है, लेकिन बहुत सी गाड़ियाँ ऐसी हैं जिनका पुर्जवाल नीचे भी लगा होता है। और जर्मन गाड़ियों में भी बहुत सी ऐसी गाड़ियाँ हैं जिनका पुर्जवाल ब्लॉक पे लगा होता है। अमेरिकन गाड़ियाँ भी हैं जिनका पुर्जवाल ब्लॉक पे ही लगा होता है। तो इसको ओपन करवाया करें, ओपन करवा के इसको क्लीन किया करें। जो हमारा अगर जो हमारी गाड़ी का इंजन में ऑयल कंजप्शन नहीं आया, इंजन बिल्कुल ओके है, तो इंटेक में ऑयल आने की वजह ये होती है कि ये हमारा पुर्जवाल है जो स्टक हो जाता है। तो फिर से मैं आपको इसकी लोकेशन चेक करवा देता हूँ। ये है इसकी लोकेशन। तो ये स्टक होने की वजह से ऑयल सारा इसका प्लगों पे जा रहा था। जब इसका ऑयल प्लगों पे जाएगा तो ये गाड़ी मिसफायर करेगी। ऑयल रिच का कोड आएगा, सिलेंडर मिसफायर का भी कोड आएगा और ऑयल रिच का भी कोड आएगा। तो उस वक्त आपने ये करना है कि इसके ये पुर्जवाल ओपन करवा के इसको अच्छे तरीके से क्लीन करवाना है। क्लीन करवाने के बाद इसको ड्राई करके इसको फिक्स करना है, तो इंशाल्लाह आपकी गाड़ी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।